السلام عليكم سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم چپٹر نمبر 13 کلاس 10 آپ کا ایم سی کیوز کیا سولوشن ہے چپٹر 13 ہمارا چپٹر ہے بیٹا ٹھیک ہے The name of the chapter is biochemistry. اگر آپ تھوڑا سا دیکھ لیں بیٹا name of the chapter is biochemistry. ٹھیک ہے this is a chapter and today we are going to complete MCQs. یہ MCQs ہم آج اس کا complete کرنے والے ہیں ٹھیک ہے اچھا بیٹا پہلا question ہے کہ which compound found in every living cell ہر ایک living cell میں وہ پایا جاتا ہے ٹھیک ہے بیٹا تو یہ آپ نے آج پہلے کا آنسر ڈھونڈنا ہے سر ایز اے انفارمیشن اینڈ کنٹرول سینٹر تو میرے خیال میں ایکسلنٹ تو ڈی این اے از دا اونلی تھنگ وچ از دا ہیڈ کوارٹر آف دا سیل سیل کا پورا ہیڈ کوارٹر ہے ٹھیک ہے بیٹا تو بس یہ آپ نے اس کا سمجھ لیا کہ دس از دا فرسٹ آنسر ٹھیک ہے سمجھ آ گئی بیٹا نیکسٹ پہ آتے ہیں پلانٹس کنورٹ گلوکوز انٹو کس میں اسٹارچ پروٹین لپڈ بالکل اسٹارچ اسٹارچ میں ہی کنورٹ کرتا ہے دس از دا رائٹ آنسر ٹھیک ہے دس از دا رائٹ آنسر اچھا نمبر تھرڈ گلوکوز از ٹیٹروز ڈائی سیکرائز پینٹوز یا ہیگزوز ہوتا ہے ایکسلنٹ ویری گڈ دس از دا کریکٹ آپشن ٹھیک ہے اوکے نمبر فور وچ از ناٹ ڈیکسٹروز شوگر ٹھیک ہے ان میں سے کون سا ڈیکسٹروز شوگر نہیں ہے گلوکوز گلیکٹوز یہ والا بالکل یہ تینوں تو ہے دیکھو یہ والا بھی ہے یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی رہ گیا ٹھیک ہے سی آپشن ہے ایک منٹ میں ایک عمر عزیز کو انٹر کر دوں جی تو نیکسٹ ہمارے پاس آپشن ہے نیکسٹ والا کون سا ہے یہ اس کا آپشن نمبر بی ہے ٹھیک ہے اگلا ہے بیٹا ریفینوز سی آنسر نہیں ہے سر اوپر والے کا سی آنسر نہیں ہے نہیں نہیں بیٹا کہتا ہے وچ ون از ناٹ ناٹ ہے اچھا چلے صحیح ہے ایک منٹ میں چیک کر لیتا ہوں آپ کا آنسر کون سے والے کا پوچھ رہے بیٹا یہ فور والے کا پوچھ رہے یس سر اچھا فور کا آنسر ہم چیک کر لیتے ہیں ایک منٹ کلیئر کر لیتے ہیں کہ آیا فور کا آنسر ہمارے پاس کیا ہے فور کا آنسر ڈی ہے نا فور کا آنسر ڈی ہے which was is not ye fructose jo hai na ye aapke paas d option hai theek hai 5 ka aate hain isko main mita deta hu theek hai ab 5 pe aate hain 5 ka aapka answer kya hai dekhiye 5 ka ye likha hua hai dekhiye raffinose is on hydrolysis from ya from simple ye lafz from nahi hoga from hoga theek hai 1 3 2 3 to 9 ha ye wala वैसे 3 aata hai theek hai ye اچھا اگلا کہتا ہے وچ ون از ناٹ اے سورس آف اسٹارچ اسٹارچ کس کا سورس نہیں ہے جی بیٹا سارس اس میں کس کا سورس نہیں ہے آپ دیکھیں بیٹا ویٹ کاٹن رائس پوٹیٹو جلدی بتائیں بیٹا سکس کا بتائیں سکس کا سر ڈی آپشن پوٹیٹو پوٹیٹو آلو کیونکہ دیکھیں یہ پوٹیٹو جو ہے نا اس میں اسٹارچ نہیں ہوتا ٹھیک ہے تو یہ آپ کا آپشن ہو گیا ٹھیک ہے اگلا آ جائیں بیٹا which is not a protein ان میں کون سا ایک پروٹین نہیں ہے سر ڈی آپشن جی آپ کے پاس کولیسٹرول جو ہے نا یہ پروٹین نہیں ہوتا کیونکہ یہ تو آئل ہے ٹھیک ہے جی اگلا پہ آتے ہیں بیٹا کہ سوپ اینڈ ڈیٹرجنٹ آر میڈ فرام کس چیز سے بنتا ہے پروٹین سے تو نہیں بنتا کاربوہائیڈریٹ سے بھی نہیں بنتا بالکل فیٹس اینڈ آئل یہ والا ہو گیا یہ آپ کا کریکٹ آپشن آ گیا ٹھیک ہے اسی طرح بیٹا اگلے پہ آتے ہیں نیکسٹ ون کوسچن ہے میں تھوڑا سا نیچے کر لوں بیٹا کیا لکھا ہوا دیکھیں وچ از ناٹ پریزنٹ ان ڈی این اے ڈی این اے میں کون سی چیز نہیں ہوتی دیکھو ڈی آکسی رائبوز شوگر ایکسلنٹ ہم نے کل بھی بڑا ڈیٹیل میں پڑھا تھا اس کے ٹھیک ہے یہ دیکھیں اچھا ٹینتھ والے پہ چلے جاتے ہیں ٹینتھ کے کہتا ہے بلکہ اس کو میں مٹا دوں ٹھیک ہے ٹینتھ آپ کے پاس کہتا ہے کہ ریفینوز جو ہے نا از اڈیش کیا چیز آپ کے پاس ہے
मोनोसेकराइड है, डाइसेकराइड है, पॉलीसेकराइड है, तो ये ओलिगोसेकराइड है, ठीक है। ओलिगो का मतलब क्या होता है, जब दो में ये डिवाइड हो जाता है, ठीक है बेटा। तो ये तो हमारे पास ऑप्शन थे, इसको थोड़ा सा सर एक दफा फाइव दोबारा बताना। फाइव कहता है, फाइव आपके पास ऑप्शन क्या कहता है, ऑप्शन क्या कहता है क्वेश्चन के, ये वाला है ना, ये वाला है, कहते हैं रेफिनोज, यही है ना बेटा। यस सर। एचटू ऑन हाइड्रोलाइसिस फॉर्म्स, ये फॉर्म कितने शुगर में फॉर्म करता है, तो 3 में करता है बेटा। ऑप्शन सर 3 जो 9 नहीं होगी, नहीं 3 टू 9 नहीं करता बेटा, सी करता है 3, ठीक है, ये वाला इसका ऑप्शन है, चलिए इसी को हमने कर दिया, ठीक है। अभी नीचे आए बेटा इसी के साथ, ये तो हमारा हो गया इसका एमसीक्यू सारे सॉल्व हो गए। देखिए जरा पहले वाले का ऑप्शन क्या था, जरा दोबारा रिपीट कर, अब मैं जरा उसको शॉर्ट शॉर्ट करता रहता हूं। डीएनए एक मिनट में चेक करता हूं, मैं इसको जूम आउट करता हूं, अगर ये हो जाता है तो सही आएगा, वैसे तो चलें देखते हैं। 7 तक तो नजर आ रहे हैं एक पेज पे, बल्कि इसको थोड़ा सा ऊपर करके लेते हैं तो 8 तक आ जाएंगे शायद, 7-8 तक। अरे देखो पहले वाले का ऑप्शन क्या था बेटा, उसको मैं बॉक्स में बंद करता हूं, पहले वाले का जो डीएनए था बेटा, यस सर। दूसरे वाले का स्टार्च, वेरी गुड, स्टार्च नशास्ता जिसको कहते हैं। और थर्ड वन क्या था बेटा आपके पास, थर्ड का क्या था बेटा, हेक्सोज, बोलो ना बेटा, आप चुप हो गए हो। विच वन इज नॉट डेक्सट्रोज शुगर, डी, ये कौन सा था इसका, सी, और विच वन इज नॉट अ सोर्स ऑफ स्टार्च, पोटैटो, और विच वन इज नॉट अ प्रोटीन, कोलेस्ट्रोल, ठीक है। तो ये 7 तो हमने यहाँ से डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है, इसको देख लेना, 7 ऑब्जेक्टिव के आंसर मैंने आपको बता दिए, ठीक है बेटा, 7 के आंसर जो है ना हमने आपके साथ डिस्कस कर लिए, ये 1, ये 2, ये 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट यहीं पे ले लीजिएगा, ठीक है, ताकि फिर आगे हम चले जाए। इसी तरह 8 और 9 पे आते हैं बेटा, इसी तरह हम 8 और 9 पे भी आ जाएंगे, ठीक है, इसी को नीचे आते हैं बेटा, 8 और 9 पे भी आते हैं, और 10, ठीक है जी। 8 पे हमारे पास ऑप्शन क्या था बेटा, 8 पे हमारे पास ऑप्शन, देखो यहाँ से दोबारा ले आता हूँ, देखे ये वाला ये ऑप्शन था, यहाँ से ये ऑप्शन आपके पास आया, ठीक है, इस तरह ये पोटैटो आपके पास आया, इसी तरह आपके पास कोलेस्ट्रोल आया आंसर, सोप एंड डिटर्मेड फ्रॉम फैट्स एंड ऑयल, ठीक है, इससे बना होता है। इसी तरह विच वन इज नॉट प्रेजेंट इन डीएनए, तो राइबोस शुगर इज नॉट प्रेजेंट इन डीएनए, रेफिनोज ये वाला, ठीक है, ये आपको बता रहा है कौन, इसको यहाँ से जूम आउट कर लेते ना, देखिए ये आ रहा है तो है, ठीक है, ये जूम, और आखिरी वाला जो है ना ये वाला, इसको मैं कर देता हूँ, ये करता हूँ ये वाला, ठीक है। तो इस तरह का ये हमारे पास आ जाएंगे, सारे ऑप्शन क्लियर हो जाएंगे, तो हमारे एमसीक्यूज जो है ना चैप्टर नंबर 13 के हमारे पास क्लियर हो गए। आप इन ये चैप्टर नंबर, ये चैप्टर, ये हमारे पास जो चैप्टर चल रहा है बेटा, ये कौन सा चल रहा है, ये चैप्टर 13 है, चैप्टर नंबर 13 है, उसके MCQs हमने सॉल्व कर लिए, ठीक है, 10 MCQs हो गए, ठीक है बेटा। अब हम इसके कुछ शॉर्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो यहाँ तक कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ लें, यहाँ तक कोई क्वेश्चन हो तो आप बेटा पूछ सकते हैं, ठीक है, उसके बाद हम आगे जाएंगे इसी से रिलेटेड। MCQ के बाद आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम बेटा, यहाँ के जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। किसी को MCQ में कोई इशू हो तो बताओ, कोई इशू, ओके जी। बाकी क्वेश्चन खैर हमने किए हुए भी है, लेकिन अगर दोबारा हम इस तौर से इसको कर लेते हैं, शेयर कर लेंगे तो कुछ क्वेश्चन हम आपको मजीद शेयर कर देते हैं बेटा। देखिए जैसे ये पहला क्वेश्चन है, देखे जरा बेटा, आपके पास नजर भी आ रहा होगा, पहला क्वेश्चन है, ये कहता है, पहले तो किसने क्वेश्चन पूछा है, वन का डी टू क्या है, सी सी, बिल्कुल सर आंसर, ओके जी, हमाद ने बिल्कुल सही आंसर दिया बेटा, जबरदस्त। अच्छा पहला क्वेश्चन है बेटा, अगर आप इसको देख ले, पहला क्वेश्चन इसका है, पहला क्वेश्चन क्या है बेटा, देखिए लिखा हुआ है कि डिसाइड वेदर सक्रूज इज अ डाइसेकेराइड और मोनोसेकेराइड, ठीक है। अब जारी बात है, सक्रूज के अंदर क्या चीज होती है, देखो सक्रूज के अंदर क्या होता है, 2 मोनोमर्स होते हैं, लिखा हुआ भी, देखिए सक्रूज कंटेन 2 मोनोमर्स,
तो ये आपके पास डाइसेकेराइड है, जिनके पास टू मोनोमर होंगे वो क्या होगा, डाइसेकेराइड होगा। ठीक है बेटा, ये मैं आपको बताया था पहला। ठीक है, तो ये पहले का तो आंसर है। अगर आपसे पूछा जाता है कि सक्रूज इज अ डाइसेकेराइड आर मोनोसेकेराइड, ये क्वेश्चन अगर आता है डाई आर मोनोसेकेराइड, तो आपने आंसर बताना है कि सिंस, यहां पे लिखना है यहां से यहां तक का आंसर आपने लिखना है कि सिंस सक्रूज के दो मोनोमर्स होते हैं सो इट इज अ डाइसेकेराइड, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, इससे आगे आपने नहीं जाना, बस ज्यादा अंग्रेजी नहीं लिखनी, क्योंकि आपको बेसिक पे जाना है तो आपको सिर्फ एक ही जुमला याद होना चाहिए कि इट प्रोड्यूसेस टू, सो दैट्स व्हाई इट इज अ डाइसेकेराइड नॉट मोनोसेकेराइड। जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बेटा, एक मिनट, किसका मोनोमर्स, अच्छा हमाद कह रहा है व्हाट इज मोनोमर्स। ठीक है बेटा, वो कार्बोहाइड्रेट जो अपने हाइड्रोलाइसिस पे, यानी हाइड्रोलाइसिस पे एक कंपाउंड में टूट जाए उसको क्या कहते हैं, मोनोसेकेराइड। एक चीनी का मॉलिक्यूल बनाए और जब दो बनाता है तो डाइसेकेराइड, अगर तीन बनाए, जैसे देखिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ ना, देखिए ये C12H22O11 कहते हैं, जब ये टूटते हैं ना बेटा, ठीक है, तो इससे दो बनते हैं, देखो C6H12O6 आपको नजर आ रहा है बेटा, O6, ठीक है, इसी तरह दूसरा C6H12O6, ठीक है, इस तरह की ये दो आपस में C12H22O11, ठीक है, तो ये जब इसमें, तो इनके साथ वाटर भी बनता है साथ में, ठीक है बेटा, ये देखिए अगर इसको रिवर्स किया जाए ना तो इनसे ये दो चीजें बनती है, तो इसका मतलब है कि इसको कंप्लीट हाइड्रोलाइज किया जाए तो इसके ये दो कंपाउंड बनते हैं, इसलिए ये क्या है, डाइसेकेराइड है। आप ये समझ लें कि C6H12O6 प्लस C6H12O6 जब ये टूटता है ना बेटा, तो इससे C12H22O11 प्लस वाटर होता है, तो ये शुगर है, देखिए ये शुगर है, तो ये जब टूटता है ना तो इससे एक ये वाला बनता है और एक ये वाला बनता है, ठीक है, इसलिए इसको डाइसेकेराइड कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर टू, इस पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपको कहता है, ये वाला क्वेश्चन है कि यहाँ पे क्वेश्चन है कि डेक्स्ट्रो, व्हाट इज डेक्स्ट्रोज शुगर, तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी या डेक्स्ट्रोज शुगर क्या होता है, सम मोनोसेकेराइड मॉलिक्यूल कैन रोटेट द प्लेन ऑफ पोलराइज PPL इसको कहते हैं, ठीक है, प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट क्या कहते हैं, इसको कहते हैं प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट PPL, ठीक है, जो अब आपको पता है कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं जो एक स्केल होता है जिसको हम क्या कहते हैं, पोलेरीमीटर, किसको कहते हैं, पोलेरीमीटर होता है, ठीक है, उसमें से जब लाइट को पास किया जाता है ना तो यहाँ पे एक स्केल लगा होता है, ठीक है, कुछ क्लॉकवाइज स्केल को घुमाती है, कुछ एंटी क्लॉकवाइज घुमाती है, ठीक है, तो जो क्लॉकवाइज को घुमाती है ना वो होते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी, जिसको D+ भी कहते हैं, डी के साथ प्लस लिखा होता है, और जो अपोजिट होते हैं उसको एल कहते हैं और इसके साथ माइनस लगा होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी कहते हैं इसको, तो ये आपके सिलेबस में नहीं है लेकिन फिर भी आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि डेक्स्ट्रो शुगर जो होता है वो PPL यानी प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉक वाइज घुमाता है बस, ठीक है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, PPL या डेक्स्ट्रो रोटेटरी। इसी तरह बेटा अगला क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा और, क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है ये, राइट द फार्मूला ऑफ अमाइनो एसिड, कि अमाइनो एसिड का आपने फार्मूला लिखना है, ठीक है बेटा, तो अमाइनो एसिड का फार्मूला लिखने के लिए देखिए बेटा, ये देखो ये अमाइनो एसिड है, उसका फार्मूला लिखना है, ठीक है, अमीनो एसिड का लिखना है आपने फार्मूला, और इसमें फंक्शनल ग्रुप आपने पहचानने हैं, तीन काम करने हैं, ठीक है, तो देखो बेटा ये तो उसका फार्मूला है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप उसके अंदर एक ये लगा हुआ है NH2, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा हुआ है ये, ठीक है, और ये सेंट्रल एटम है और ये एक साइड चेन, ये तीन किस्म के लगे हुए हैं, तो आपने ये कह सकते हैं, आप इसको ऐसे कह सकते हैं, मैं इसको रेड से लिख देता हूं, कि जो फंक्शनल फॉर्म ग्रुप है, एक कार्बन होता है ना, कोई भी कार्बन ले लें, ठीक है बेटा, कार्बन ले लें आप, यहां से मैं कंपाउंड लिख देता हूँ, ये देखें एक कार्बन ले बेटा, उसके गिर चार डिफरेंट ग्रुप अटैच कर दें, ठीक है, अगर एक साइड पर आप R लगाते हैं या CH3 लगाते हैं और दूसरे साइड पे आप NH2 लगाते हैं,
और एक साइड पे आप हाइड्रोजन लगाते हैं और एक साइड पे कार्बोक्सिलिक एसिड एसिड लगाते हैं. तो बेटा ये हो गया किसका, अमीनो एसिड का फार्मूला है. दिस इज द फार्मूला ऑफ अमीनो एसिड. ये वाला पूरा ये फार्मूला आपको अमीनो एसिड का नजर आ रहा है. इसके अंदर जो फंक्शनल ग्रुप है मैं उसको ग्रीन से कर लेता हूँ. एक तो ये अमीनो एसिड है, एक आपके पास COOH है, एक आपके पास मिथाइल है. तीन फंक्शनल ग्रुप लगे हुए हैं और ये हाइड्रोजन है. ठीक है बेटा, ये आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है. हसाम अजीज क्या कह रहा है, कहते हैं सर व्हाट इज मोनोमर, सर हाउ इज कार्बन अ फंक्शनल ग्रुप. कार्बन इज नॉट अ फंक्शनल ग्रुप बेटा. आपको किसने कहा कार्बन इज फंक्शनल ग्रुप, सिंगल बॉन्ड इज अ फंक्शनल ग्रुप. ठीक है बेटा, कार्बन फंक्शनल ग्रुप नहीं होता, सिंगल बॉन्ड जो था आपको पता भी था जब आपने ग्रुप पढ़े थे फंक्शनल ग्रुप. तो फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, एटम और ग्रुप ऑफ एटम दैट डिटरमाइंस द कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज कॉल्ड फंक्शनल ग्रुप. जैसे सिंगल बॉन्ड है फंक्शनल ग्रुप, डबल बॉन्ड हो गया, ट्रिपल बॉन्ड हो गया, ठीक है, इस तरह OH हो गया, इसी तरह X हो गया, ठीक है, इस तरह NH2 हो जाएगा, ठीक है, इसी तरह COOH हो गया, ये सारे फंक्शनल ग्रुप है. ठीक है, तो कार्बन इसमें फंक्शनल ग्रुप नहीं है. इसी तरह अगला फॉर्म अगला देख ले बेटा, अगला है इसी को देख लेते हैं. अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं देखे बेटा यहाँ पे, कि व्हाट इज पेप्टाइड. तो पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, पहले तो आपको पेप्टाइड बॉन्ड का पता चले ना. यहाँ क्वेश्चन देख लें, क्वेश्चन है कि व्हाट इज पेप्टाइड बॉन्ड. ठीक है, तो आपको पता है देखो एक अमीनो एसिड जब दूसरे अमीनो एसिड के साथ मिलता है, तो दो अमीनो एसिड जब आपस में मिलते हैं तो उनसे वाटर रिमूव हो जाता है. यहाँ से देखो वाटर निकल जाएगा, ये वाटर निकलेगा, देखो ये निकल जाएगा. जब ये वाटर निकल जाएगा तो ये दो अमीनो एसिड आपस में, जैसे मैं आपको बताता हूँ, देखो ये एक अमीनो एसिड का फार्मूला ये है, ठीक है, ये एक अमीनो एसिड का फार्मूला है, दूसरा अमीनो एसिड इसके साथ मैं रेड में लिख देता हूँ, ये देखें, और H2N ये इसी तरह COO, दो अमीनो एसिड मैंने लिख दिए यहाँ पे NH2, ये दो अमीनो एसिड है, एक अमीनो एसिड ये है और एक ये है. ठीक है बेटा, अब यहाँ से क्या होगा, गौर से देखे बेटा, जब इनमें से ये वाटर निकल जाएगा, देखिए यहाँ से ये वाटर निकल जाएगा, सॉरी यहाँ से एक H निकलेगा. ठीक है, मैं दोबारा बना देता हूँ. देखो यहाँ से इसको ऐसे करते हैं ना, इसको मैं ओपन फॉर्म में लिख देता हूँ ताकि याद रहे. ये देखें मैं इसको, हाँ अब आपको पास में लिख के दिखाता हूँ. देखें बेटा एक एच इसके साथ लिख देता हूँ, एक एच इसके नीचे लिख देता हूँ, तो यहाँ से वाटर निकल जाएगा. देखें तो ये एन इस सी के साथ ज्वाइन हो जाएगा. देखो एन और सी आपस में यहाँ से देखो ज्वाइन हो गया और ये वाटर निकल गया. तो इस तरह के कंपाउंड से ये अभी डाइपेप्टाइड है, यानी एक ये और ये आपस में मिला हुआ है, तो इसको डाइपेप्टाइड कहते हैं. ठीक है, तो इस तरह के जो लिंकेज होता है ना, इसको पेप्टाइड कहते हैं, जिसके अंदर सी डबल बॉन्ड ओ और साथ एन होता है और एच होता है. ठीक है, तो इस तरह की लिंकेज को कहते हैं पेप्टाइड, PEPTID. तो दो अमीनो एसिड जब आपस में मिलते हैं ना, तो उसके अंदर पेप्टाइड चेन वजूद में आता है, इसलिए इसको डाइपेप्टाइड कहते हैं. ठीक है, ये तो हमने एक और क्वेश्चन कर लिया. अगला क्वेश्चन है विच कंपाउंड्स आर इंक्लूडेड इन लिपिड्स. लिपिड्स में कौन से कंपाउंड है, बड़ा आसान है. लिपिड्स के अंदर देखो बेटा, फैट्स होते हैं, ऑयल्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होता है, सेक्स हार्मोन्स होते हैं, कंपोनेंट ऑफ सेल मेम्ब्रेन कॉल फॉस्फोलिपिड्स होते हैं, विटामिन ए डी ई और के होते हैं. ये सारे के सारे आपके पास क्या है, ये लिपिड्स में आते हैं. ये लिपिड्स के टॉपिक में हमने बहुत डिटेल में पढ़े थे. ठीक है, तो ये उसका आंसर आ गया. अगला टॉपिक तो उससे भी आसान है बेटा. देखिए अगर आप उसी टॉपिक को जाएं, सर लिपिड की डेफिनेशन बता बेटा. उस दिन मैंने आपको इतना डिटेल में बताया था लिपिड की कंपाउंड के, आपने कौन किस बच्चे ने पहले सवाल किया पहले तो ये बताया. नाम अजीज हसाम जी. हसाम आप कहाँ थे बेटा इतने दिनों, आप क्लास में नहीं लेते था, लीव पे था सर. अच्छा देखो बेटा, लिपिड्स जो होते हैं ना, मॉलिक्यूल दैट कंटेन हाइड्रोकार्बन एंड मेक अप द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ लिविंग सेल. लिख के दे दूं, देखिए बेटा मैं आपको लिख भी देता हूँ. खैर जो लिपिड्स होते हैं ना, ये कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं. पहली थी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं. ठीक है, पहली बात तो ये है कि ये कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं. दूसरी बात क्या होती है बेटा, क्या होते हैं ये, क्या होता है कि ये बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लिविंग सेल्स कहलाते हैं. ठीक है, ये बिल्डिंग ब्लॉक, बी यू
BILD building block of जितने भी living cell के होते हैं ना किस चीज के building block होते हैं structure किस चीज का बेटा किस किस के structure का building block होते हैं और function living cell के structure and function cell होते हैं मैं लिख देता हूँ living cell ठीक है ये ले जितने भी living cell होते हैं उनके building block of structure and function होते हैं बस खत्म आपने सिंपल लिखते हैं लिपिड्स आर कंपाउंड्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट विच आर बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ लिविंग सेल ये डेफिनेशन हो गई है क्लियर बेटा चलिए अच्छा अगला तो ये तो कल हमने टॉपिक डिटेल में पढ़ा था कल नहीं द डे बिफोर यस्टरडे जिसमें हमने ये पढ़ा था कि व्हाट इज फंक्शन ऑफ डीएनए तो डीएनए आपको पता है जिसको कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जिसको कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड ये हमने कल पढ़ा था द डे बिफोर यस्टरडे बेटा इसमें हमने कहा था इसको शॉर्ट में डीएनए कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड तो कहते हैं उसका फंक्शन क्या होता है तो बेटा इसके दो ही फंक्शन था एक तो ये स्टोर करता है और जेनेटिक मटेरियल को ट्रांसमिट करता है ये फंक्शन नंबर वन और दिस इज फंक्शन नंबर टू फिर बता देता हूँ देखिए नंबर वन मैं इसको रेड से कर देता हूँ इन सर्कल कर देता हूँ ठीक है ताकि याद है एक डीएनए का मेन काम क्या होता है स्टोर करता है और ट्रांसमिट करता है क्या चीज जेनेटिक मटेरियल को पास खत्म कहां से कहां ट्रांसफर करता है मैं आपको ये बता देता हूं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग ठीक है या लिख देता हूं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग तमाम वालिदैन से बच्चों में क्वालिटी या ट्रांसफर कौन करता है डीएनए ये इसका काम हो गया ठीक है बेटा तो पांच क्वेश्चन आज हमने कर लिए हैं और एमसीक्यूज आज हमने कर लिए यहां तक कोई क्वेश्चन हो तो बेटा आप पूछ लें कल क्वेश्चन नंबर सिक्स क्वेश्चन हमने कर लिए कल क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे ठीक है इसी तरह क्वेश्चन नंबर एट करेंगे ठीक है और इस तरह नाइन करेंगे इसी तरह टेंथ करेंगे फर्स्ट ईयर करेंगे और सेकंड बारह क्वेश्चन इस तरह चलते रहेंगे और एक्सरसाइज कल कंप्लीट हो जाएगी ठीक है बेटा कोई क्वेश्चन हो तो बताओ बेटा नहीं तब तक के लिए अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू